अगर किसी के गले में खराश रहती है या गले में इन्फेक्शन रहता है या गले में सूजन रहती है, धसका सा उठता है और जब भी मौसम बदलता है तो इस आदमी की हालत बिगड़ जाती है। दिन में खांसी कम होती है, रात में ज्यादा होती है, तो ये इस बात की निशानी है कि गले में सूजन है, गले में टॉन्सिल्स हो गए हैं। अगर किसी को लंबे जमाने से है तो ये डिप्रेशन की वजह से है, उसका इलाज कराए। लेकिन अगर ज्यादा दिन से नहीं है तो उसका मैं इलाज बताता हूं। शहद और अदरक का पानी दोनों बराबर बराबर मिक्स कर ले, एक जगह मिला ले और उसको दिन में 3-4 बार चाट ले। 2-3 उंगली दिन में 3-4 बार चाट ले। इंशाअल्लाह खराश भी खत्म हो जाएगी, टॉन्सिल्स भी खत्म हो जाएंगे और सूजन भी खत्म हो जाएगी।